બોલો શું પ્રોબ્લેમ છે? मैंने तो ये दर्द जा रहा है। पूरे पीछे पूरे ऊपर से नीचे लेके। रात में सोता हूँ तो ज्यादा, सुबह उठकर बहुत दर्द है। ओके, जैसे आप एमआरआई देख रहे हो, यहाँ पे भी गद्दी का प्रॉब्लम है, बीच में भी गद्दी का प्रॉब्लम है, नीचे कमर में भी गद्दी का प्रॉब्लम है और घसारा भी दिख रहा है, नसों का दबाव भी दिख रहा है। तो ये सब कैसे हुआ? ऐसा रहता है, क्या है, वजन उचकना ऐसा कुछ रहता हो? ऐसा नहीं है, मैं खाली बाइक पे विजिट कर रहा हूँ। बाइक ज़्यादा चलाना होता है। चलने में कोई दिक्कत? नहीं, कल में नहीं, एक बार मैं 2 महीना पहले घोड़े पे चढ़ा था। हाँ। तो पहले नहीं, दूसरे पर्दे से पाँव नीचे रख दिया, पूरा वजन इस पे आया। ओके, उठने बैठने में दर्द करता है। ओके, आगे झुको तो इसमें कोई दर्द? हाँ, नीचे इसमें दर्द? दर्द ये है। ओके, कोई है प्रॉब्लम? स्पाइन का ही प्रॉब्लम रहता है आपका। फ्री हुआ ऐसा लग रहा है? हाथ ऊपर नीचे, आगे झुको। थोड़ा चेंज महसूस हो रहा है?